एवरीवन, आज के वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट बात हम करने जा रहे हैं, तो वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए और नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि अजय स्टडी आप लोग को मालूम ही है कि बीएसएससी से रिलेटेड लगातार न्यूज लाता रहता है। और ख़ास करके स्टूडेंट लोग का मतलब हाथ मजबूत करने के लिए और एक उन लोगों का बल है, तो ऐसे ऐसे पत्रकार और चैनल वाले को बढ़ावा देना आपका कार्य है। तो चलिए हम अपना कार्य आप लोग को दिखाते हैं। थोड़ी सी पुराने हम मामले पर चलते हैं। यहाँ पर देख लीजिएगा, ऊपर में एनडीटीवी द्वारा टिप्पणी दी गई थी कि बिहार प्रश्न पत्र लीक मामला, गिरफ्तार आईएएस अधिकारी सुधीर कुमार निलंबित हो गए थे। क्या कुछ मामला था वो हम देखेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं बता दूं कि आज के इस वीडियो में हम फिजिकल के लिए, टाइपिंग टेस्ट के लिए क्या कदम उठाए हैं वो भी हम बताने वाले हैं, तो ज़रूर आप लोग देख कर जाइएगा। तो चलिए यहाँ पर हम लोग देखते हैं। नीचे यहाँ पर देख लीजिए, एसआईटी ने 24 फरवरी को सुधीर तथा उसके 4 रिश्तेदारों को गिरफ्तार किया था, जो कि इसका मतलब अध्यक्ष महोदय के रिश्तेदार भी इसमें संलिप्त थे। और थोड़ा सा हम याद दिला रहे हैं आप लोग को कि बिहार कर्मचारी चयन आयोग की इंटर स्तरीय परीक्षा में प्रश्न पत्र लीक मामले के आरोपी और बीएसएससी अध्यक्ष भारतीय प्रशासनिक सेवा आईएएस अधिकारी सुधीर कुमार को शुक्रवार को मतलब गिरफ्तार कर लिया गया था और निलंबित साथी किया गया था। बिहार राज्य सामान्य विभाग के एक अधिकारी ने शुक्रवार को बताया कि मतलब वो बताया गया था। इसमें जो थे हम आप लोग को दिखाना ये चाहते हैं, उसके साथ साथ जो है 30 से ज़्यादा लोगों को गिरफ्तारी हुआ था। ठीक है ना। क्या था नहीं था मामला, पेपर लीक का मामला था। छात्रों ने जोरदार तरीके से उठाया, मामला फंसता गया। मामला जो है विपक्ष के पास गया और विपक्ष ने लगातार उठाता गया मामला, और अंततः नीतीश कुमार को मजबूर होकर एसआईटी टीम गठित करनी पड़ी थी। उसके बाद कुल डाटा इंटरप्रेटर अविनाश कुमार जो कि मेन थे उसमें डाटा एंट्री, इनके साथ 30 लोगों को गिरफ्तार किया गया था। तो हम बता दें कि पूरे के पूरे सिस्टम उस समय कोलैप्स थी। तो बिहार का क्या दशा है इससे आप मालूम लगा सकते हैं। और 7वीं वर्ष तो हो गया है, अब 8वीं वर्ष में प्रवेश कर जाएगा बिहार एसएससी इंटर लेवल जो वैकेंसी है। तो हम लोग को एक लड़ाई लड़ना है, वो 28 मई को 11 बजे, जबकि लोगों का कमेंट आया हमारे व्हाट्सएप पर, एक वीडियो बनाया था कि कब किया जाए। तो लगातार छात्रों ने, अब छात्रों को ही तो करना है ना। अब देखिए, ट्विटर फेसबुक ये भी हमें सुनने में आ रहा है कि बंद होने जा रहा है, लेकिन उससे पहले जो है 28 मई को हम लोग को 11 बजे AM सुबह में 11 से 12 के बीच में 1 घंटा में ट्वीट करना है। और हो सके तो 1 बजे तक आप लोग करें, मैं 2 घंटा का टाइम दे रहा हूँ। लेकिन कम से कम 52,000 छात्र हैं, तो उनके सगे संबंधी दोस्त यार द्वारा आप लोग को #BSSC वैकेंसी क्लियर, एक बार और आप लोग गौर से सुन लें कि #BSSC वैकेंसी क्लियर 2014 ये डालना है। 2014 हम नहीं डाले थे, सॉरी। तो आप लोग को डालना है #BSSC इंटर लेवल वैकेंसी 2014। ठीक है ना, यही डालना है। केवल उन लोग को इस पर खींचना है कि ये ट्वीट इतना हुआ किस लिए है। उसके बाद हम आप लोग को आगे की कहानी बताएंगे। देखिए, हम बीएसएससी से 4 कदम आगे चलते हैं, बीएसएससी नहीं समझ पाता है। ठीक है ना। चलिए, हम संज्ञान में लिए हैं, और ख़ास करके मैं अपने नए यूट्यूबर और पुराने यूट्यूबर जो भी बीएसएससी से रिलेटेड न्यूज़ बताते हैं, मैं उनसे एक नम्र निवेदन अपने छात्रों द्वारा, बीएसएससी के छात्रों द्वारा और अपने द्वारा, अजय स्टडी चैनल द्वारा उन लोग से नम्र निवेदन करता हूं कि आप लोग भी इससे वीडियो बना देता कि मान लीजिए हमारा 12,000 फॉलोअर हैं, आपका 10,000 है, उनके 5,000 है, उनके 10,000 है, सभी को मिलाकर कहीं ना कहीं ये जाएगी और सभी के व्हाट्सअप फेसबुक पर ये पहुंचना चाहिए न्यूज़। इसी रिक्वेस्ट के साथ मैं आज का वीडियो समाप्त करूंगा। उम्मीद करता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट होगा। जय हिंद, जय भारत, जय स्टूडेंट।